इस वीडियो में हम बात करेंगे मैट या फिर नॉर्मल टेम्पर्ड ग्लास दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन के ऊपर अप्लाई करना बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास वाले जो स्क्रीन प्रोटेक्टर आते हैं उसकी मैं बात करूंगा। जो प्लास्टिक फिल्म वाले स्क्रीन प्रोटेक्टर आते हैं उसकी मैं बात नहीं करूंगा। प्लास्टिक फिल्म वाले स्क्रीन प्रोटेक्टर वैसे भी आपको स्मार्टफोन के ऊपर नहीं लगाने चाहिए क्योंकि वो ड्रॉप से स्मार्टफोन को प्रोटेक्शन नहीं देते। मैट टेम्पर्ड ग्लास की सबसे पहले बात करते हैं। तो इसको अप्लाई करने के बाद ये आपके स्मार्टफोन को ड्रॉप से, डस्ट से और स्क्रैचेस ये तीनों चीजों से प्रोटेक्शन देता है। अब इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स हो जाते हैं जिसकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहले प्रोज की बात करूं तो मैट टेम्पर्ड ग्लास को अप्लाई करने के बाद आपको